आज हमें डिस्प्ले कनेक्टर को रिप्लेस कैसे करेंगे, तो इसके लिए हम सोल्डर का यूज़ करेंगे। मशीन से करने से ये होता है कि पिघल जाता है कनेक्टर। देखिए आसानी से हमारा ये कनेक्टर निकल चुका है। अब कनेक्टर तो निकल चुका, अब इसे हमें लगाना है। तो लगाने के लिए हम क्या करेंगे, थोड़ा सा पहले इसको साफ़ करेंगे। ठीक है, तो साफ़ करने के थोड़ा सा पेस्ट ले लेंगे, बस एक बार इसको बराबर इसे कर लेंगे, जैसे ये हमारा पूरा कनेक्टर साफ़ हो जाएगा। तो ब्रश से साफ कर लें इसके बाद। देखिए कनेक्टेड क्लियर है। अब हमें इसे लगाना है। तो लगाने के लिए हम क्या करेंगे, वही प्रोसेस है जैसे निकाले थे वैसे इसको लगा देंगे। कनेक्टर ले लेंगे, कनेक्टर चेक कर लेंगे इसकी पिनिंग सही नहीं है, यहाँ रखेंगे बस इसको इसी पर। बराबर नहीं बैठा है, उसको थोड़ा सा आगे कर लेते हैं। तो साफ करके एक बार चेक कर लेते हैं। हम इसको साफ कर लेंगे, साफ करके इसको देख लेंगे कनेक्टर सही बैठा है कि। देखिए कनेक्टर हमारा बराबर है।